Hello students, let's start with our poem 3, The Bengal Sellers by Sarojini Naidu of 8th class, the Jammu and Kashmir State Board of School Education. The Bengal Seller hota hai chudi bechne wala. So let's get started. The Bengal Seller is a poem describing the life of Indian women, the custom and tradition they partake in. The poem uses the theme of bangles, an important ornament for Indian women to embellish themselves with. The bangle sellers carry loads of bangles to sell at the fairs. The bangles are delicate, bright and colorful ornaments which add to the beauty of their bearers and serve different purposes on different occasions. As a woman passes through the different stages of her life, from childhood to old age, the color and design of her bangles also change accordingly. चूड़ियाँ बेचने वाला मेलों में बेचने के लिए ढेर सारी चूड़ियाँ लेकर जाते हैं। चूड़ियाँ नाजुक, चमकीली तथा रंग बिरंगी गहने होती हैं, जो कि पहनने वाले की सुंदरता तो बढ़ाती ही हैं तथा वह विभिन्न अवसरों पर विभिन्न उद्देश्यों को पूरा करती हैं। जैसे जैसे एक स्त्री अपने जीवन के विभिन्न पड़ावों, बचपन से लेकर वृद्धावस्था तक से गुजरती है, उसकी चूड़ियों के रंग तथा डिज़ाइन भी उसके अनुसार बदलते रहते हैं। So let's move on to the first stanza. Bangle sellers are we who bear our shining loads to the temple fair. Who will buy this delicate, bright, rainbow tinted circle of light, luster stroken of radiant lives for happy daughters and happy wives? चूड़ियाँ बेचने वाले हैं हम, जो उठा कर ले जाते हैं अपने चमकीले डेरों को मंदिर के मेले में। कौन खरीदेगा ये नाजुक, चमकीले, इंद्रधनुषी रंगों में रंगे रोशनी के घेरे, चमकीली निशानियाँ दी प्रतिमान जिंदगियों की, प्रसन्न बेटियों और प्रसन्न पत्नियों के लिए। सम आर मेड फॉर अ मेडन रिस्ट, सिल्वर एंड ब्लू एज द माउंटेन मिस्ट। सम आर फ्लरिश लाइक द बर्ड्स दैट ड्रीम ऑन द ट्रैंक्विल ब्रो ऑफ अ वुडलैंड स्ट्रीम। सम आर एग्लो विद द ब्लूम दैट क्लीव्स टू द लिप ग्लोरी ऑफ न्यू बॉर्न लीव्स। कुछ है सही किसी कुवारियों की कलाइयों के लिए, चांदी रंगी और नीली जैसे धुन किसी पहाड़ की। कुछ है धुली हुई कोपलों की जैसी, जो लेती रहती हैं सपने शांत किनारे पर किसी वन भूमि के जन्ने के। कुछ है प्रकाशमान उस चमक से, जो चिपक जाती हैं उस पारदर्शी और स्पष्ट शोभा में, जो है नए जन्मे पत्तों की। सम आर लाइक फील्ड्स ऑफ सन लिट कॉर्न मीट फॉर अ ब्राइड ऑन हर ब्राइडल मॉर्न। सम लाइक द फ्लेम ऑफ हर मैरिज फायर और रिच विद द ह्यू ऑफ हर हार्ट्स डिजायर। टिंकलिंग ल्यूमिनस टेंडर एंड क्लियर लाइक हर ब्राइडल लाफ्टर एंड ब्राइडल टेयर। कुछ है सूर्य की किरणों से सजे मक्के के खेतों के जैसे, सही है जो किसी दुल्हन के लिए उसकी शादी वाले सुबह पर। कुछ है उसकी शादी की अग्नि की लिपटों के जैसी, या फिर उसके दिल की इच्छा के रंग में सराबोर। अनखनाती, चमकीली, नाजुक और साफ उसकी दुल्हनों वाली हंसी और दुल्हनों वाले आंसुओं की जैसी। सम आर पर्पल एंड गोल्ड फ्लेक्ड ग्रे फॉर शी हु हैड जर्नीड थ्रू लाइफ मिडवे, हुज हैंड हैव चेरिश्ड, हुज लव हैज ब्लेस्ड एंड क्रेडल फेयर सन ऑन हर फेथफुल ब्रेस्ट एंड सर्व हर हाउस होल्ड इन फ्रूटफुल प्राइड एंड वर्शिप द गॉड्स एट हर हस्बैंड साइड। कुछ हैं बैंगनी और सुनहरी बिंदियाँ लगी दूसर उसके लिए, जो कर चुकी हैं जीवन की आधी यात्रा, जिसके हाथों ने है पाला, जिसके प्रेम ने दी है आशीष और जुलाया है सुंदर बेटों को, जिसने अपनी निष्ठापन छाती पर और सेवा करती हैं जो अपने परिवार की परिपूर्ण गर्व के साथ, और करती हैं देवों की पूजा बैठकर अपने पति के बगल में। रिटन बाय सरोजनी नायडू। थैंक यू।